कच्चे घर के बाहर एक छोटा सा पप्पी खड़ा रहता था। उसकी बड़ी बड़ी आंखों में हर वक्त डर और सवाल भरे रहते थे। उसकी मम्मी और पापा उससे कभी प्यार से बात नहीं करते। गलती छोटी होती लेकिन डांट बहुत बड़ी। अगर पप्पी भूख से रो दे तो कहा जाता, चुप रह, बोझ है तू। एक दिन बारिश में पप्पी भीगता रहा। उसने मम्मी के पास जाकर सटने की कोशिश की, पर मम्मी ने मुंह फेर लिया। पापा ने बस इतना कहा, कमजोर है, किसी काम का नहीं। पप्पी चुपचाप